for tuning in to My Bollywood Body. मैं आपका host Sunny with Ritik भाई. मुंडे शुंडे you keep saying कि यार सानू दसो day one हमने gym की membership ली, हमें पता नहीं है, ऊट पटांग workout करते हैं, मशीनें मारते हैं, ये करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं. We asked Ritik भाई for his expertise. हमने कहा हम Ritik भाई के साथ proper series शुरू करते हैं, how to build body. पूरी की पूरी आपको starting from a skeleton. आप ढांचा से हैं कि आप you are very heavy. It's the same workout you're gonna do either for weight loss या body building. So आज आपका पहला दिन है जिम में, आपने क्या workout करना है, हम साथ साथ अपनी different आपको videos डालते रहेंगे इस series के अंदर. This is your day one. Ritik भाई ये पहला मुंडियाला दिन है, तो अब आप बिल्कुल day one बन जाए. अब जिम के अंदर जब इंटर ना परेशान होते हैं, परेशान. Exactly. See, just like that. What is this happening? So, आपका day one है जिम में, आपने क्या करना है? सबसे पहली चीज आपने क्या करनी है? You need to stretch. Stretching makes you less prone to injuries. जब आप stretch करते हैं, आपको चोट लगने के chances कम है. So, I'm gonna make you go through a very basic stretch. और आहिस्ता-आहिस्ता जैसे-जैसे आपके दिन increase होते जाएंगे, हम different stretching डालते जाएंगे. Basic workout anybody can do. 14-15 साल की उम्र से हम workout शुरू कर देते हैं. आप जिम में जा रहे हैं, पहली बार हैं. Let's start off with stretching. Ritik भाई, look forward. I want you to lift your hands up. Okay, right here, where my hands are, and start making smaller circles. 1, 2, 3, 4, 5. Now go the other way. 1, 2, 3, 4, 5. Now make bigger circles. So basically, आप अपने shoulder जहाँ पे जितने आपके joint है ना, mobilizing joint, आपने उनको stretch कराना है. Go the other way. आपने अपने joints में देखना है आपको pain ना, आपके ligaments, tendons ठीक रहे, that's it. और आपके muscle में इतनी easily pain नहीं आती. Good job. ठीक भाई. Now go this way 4 to 5 times. Again, all shoulder work, mobilizing your shoulder. आप अपने सारे देख रहे हैं tendon टूटने ठीक है, कोई pain तो नहीं है. Now go lateral work. Go a little bit side to side. Involves your torso as well. Involves your abs as well. Nice to nice. No problem. No pain. Let's move your wrist. 3 to 4 times in each direction. You'll hear bubbles popping. It's perfectly common. Perfect. अगर आपको कोई दर्द होती है, that means कि कोई problem है जो कि हमने शुरू में figure out कर लिए, rather than workout करके. That's good. Let's move your neck. 3 to 4 times in each direction. You see if you have any problem. कोई आपको दर्द हो रही है, कोई strain है. We're good. Yeah, everything seems good. Good job. Now I want you to grab this, Ritik bhai, and I want you to swing your leg right from your hip 3 to 4 times in each direction, both legs. कोई भी जिम में कोई भी चीज आप पकड़ लें, उसके बाद ट्राई टू स्विंग. अब सी जब Ritik भाई स्विंग करते हैं, ही स्विंगिंग इट राइट हियर फ्रॉम हिज हिप्स राइट हियर. यहां हड्डी अगेन रिमेंबर जो जॉइंट है, दैट्स इट. नाउ गो दिस वे एंड परफेक्ट. That's it. Take a break. So that's your very basic warm up. कोई हमने कोई fancy stretching नहीं की कि यार बाजू को यूं कर लें, ये कर लें. आपका पहला दिन है तो आपका workout भी बड़ा simple होगा. अब even जो लड़के जिन्होंने weight gain करना है, कोई फायदा नहीं है कि आप weight gain करें. You need to. This is how you build a body. Building a body is not just कि आके weight lift कर लें और रोटी खा ली body बन जाती है. You need to work on your conditioning, which is your stamina, strength, agility, flexibility. So आपका stamina भी बढ़ना चाहिए, नहीं तो खाली weight training, which is your anaerobic exercise. जब आप भारी weight उठाएंगे, आपको सांस चढ़ने लग जाएगा because of the fact कि आपने अपना दिल इतना strong नहीं, cardiovascular अपनी capacity नहीं है. So we're gonna start off आपको completely series के अंदर में हम साथ साथ day by day बताते जाएंगे आपने क्या करना है, किस तरह करना है. Ritik भाई पहली exercise हमने करनी है high knees. High knees is a cardio exercise. आपने नाक से सांस अंदर लेना है, मुंह से सांस, here you go. हाथ नीचे करके छोड़े, here you go. So आपने 25 लगाने हैं. नाक से सांस अंदर लें, मुंह से सांस बाहर निकालें और एक जगह पे प्रटेंड करें आप दौड़े हैं. 21, 22, 23, 24, 25. That's it. आपने 25 ये लगाने हैं, 30 से 40 सेकंड की ब्रेक है. सी यू विल हियर आपकी ब्रीदिंग ऊपर जा रही है. अगर आप पतले भी हैं और आपने वेट गेन करना है, आपको कोई कहेगा यार आप तो कार्डियो ना करो. आई एग्री विद हिम, बट इन द बिगिनिंग यू नीड टू डू 1-2 दिन थोड़ा बहुत कार्डियो करना पड़ेगा ताकि आपकी बॉडी थोड़ा चलना शुरू हो. पहले दिन जाके 10 सेट चेस्ट प्रेस के लगा देंगे, आपसे अगले दिन उठा भी नहीं जाएगा. सो आपने 4 सेट इस, लेट्स डू इट अगेन. आपने 4 सेट इसके बनाने हैं. नीचे बार आ रही है, उस पे लिखा हुआ आ रहा है 6 7 8 9 10. ब्रीथ ब्रीथ 1 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5. परफेक्ट. 25 नाक से सांस अंदर लें, मुंह से सांस बाहर निकालें. 1 2 25 लगा लिए, 30 से 40 सेकंड ब्रेक. 25 लगा लिए और इसके आपने 4 सेट बनाने हैं. जब 4 सेट बन गए, उसके बाद 1.5 से 2 मिनट की ब्रेक लें. जब भी आपने वर्कआउट करना है, इधर इट बी योर डे 1 और डे 100, माइंड टू मसल, यू स्टे फोकस. आप जिम में मजे लेने के लिए नहीं जा रहे कि थोड़ी देर फोन यूज किया और वापस आ गए, वो ड्रामे ड्रूमे हैं, उससे यू नो माइट एज वेल नॉट इवन वॉच द वीडियो. बट इफ यू वांट टू डू, यू वांट टू मेक अ चेंज इन योर बॉडी, यू वांट टू मेक श्योर कि मैंने बड़ी बार जिम के पैसे जाए किए, आई वांट टू कमिट दिस टाइम, आई वांट टू बिल्ड द बॉडी. स्टार्ट विद दिस सीरीज, वी गारंटी टू गेट यू इन द शेप दैट यू वांट. पहले मैंने एक बार गारंटी का मजाक उड़ाया किया था. I get into you. I remember. I say I get into you, and Ritik bhai thought I said I will get into you. I won't get into you. I can't get into them, bro. It's camera. It's too much. Like this is cyberpunk. Too hard. So 4 sets of 25 high knees. Perfect. Now moving on to your next exercise. Now we're gonna do push-ups. So Ritik bhai, I want you to do sit down on your ghote.
Here you go. So, पहले आपने टोज पे आए जैसे ऋतिक भाई आए थे, उसके बाद आपने अपने घुटने गिरा देने, थोड़े से हाथ आगे कर ऋतिक भाई, that's it, थोड़े से इस बार, that's it, perfect. So, अब आपने जब पुशअप लगाना है, do a few push-ups, beautiful. Okay, जब आपने पुशअप लगाना है, even though I know ऋतिक भाई is stronger, आप भी शायद stronger, you might be able to do push-ups on your toes, don't do push-ups on your toes. आपने पहले दिन थकना नहीं है, the whole idea is कि अगर आप थक गए, एक 50 किलो का भी बंदा ये वर्कआउट कर सकता है और एक 150 किलो का भी ये बंदा वर्कआउट कर सकता है. सो इट्स लाइक यूनिवर्सल वर्कआउट, बट यू गॉट टू मेक श्योर कि अपने घुटने नीचे रख के आप वर्कआउट करें. इट्स जस्ट योर डे वन, डोंट वरी, रोम वाजंट बिल्ट इन अ डे, कि एक दिन में आपकी बॉडी भी नहीं बनेगी. गो थ्रू अ होल वर्कआउट, घुटने नीचे रखें, जब नीचे जाना है पूरी देखें कि पेट और चेस्ट जो है जाके जमीन पर टच होती है और फिर ऊपर आती है, और सारा का सारा टेंशन जो है ना वो छाती पे है, उनका कुब नहीं निकलता, कुब निकाले रहती है ऊपर आ गया. डोंट डू दिस, don't do this. अगर आपसे ऋतिक भाई की तरह पुशअप नहीं लग रहे, ऋतिक भाई go, go this much low, that's it, that's it, come back up, do this, do it again, that's it, perfect, keep doing this. So do this nice and slow, nice and slow, here you go, just do this. अगर आपसे पूरे नहीं लगते, और अगर पूरे लगते हैं तो पूरा ऊपर से नीचे, here you go, 1 and 9 and 10, take a break. So अब आपने 10 पुशअप लगाने हैं और पैरों के ऊपर है, लेकिन घुटनों, बेबी पुशअप्स, बिगिनर्स पुशअप, डोंट वरी अबाउट इट. Nice, slow and steady. हमारी लेडीज की भी इसी तरह हमारी वर्कआउट की सीरीज है, जिसमें हम डे आई बिलीव 21-22 पे हैं, और आप हमारी इंस्टाग्राम पेज पे जाके देखें, पीपल एक्चुअली स्टार्टेड लूजिंग सो मच वेट, 30 किलो 40 किलो जस्ट बाय डूइंग दोस वर्कआउट. सो बाय दिस आई एम टेलिंग यू, वी आर नॉट जस्ट कि हम यूट्यूब पे वीडियोस बना के डालते हैं, वी आर बेसिकली ऑथेंटिक, हमारा अपना जिम है. यू कैन सी आई बिलीव वी आर अमंग्स द वेरी ऑड पीपल जिनका अपना पूरा सेटअप है शूट करने के लिए. सो नॉट ब्रैगिंग के व्हाट वी डू, इट्स बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट वी नो वी केयर अबाउट यू, दैट्स व्हाई वी आर शूटिंग दिस वीडियोस. आपने 4 सेट 10 पुशअप के 30-40 सेकंड ब्रेक, उसके बाद 1.5 से 2 मिनट की ब्रेक. लेट्स मूव ऑन टू योर नेक्स्ट एक्सरसाइज, लेट्स वर्क ऑन योर कोर अ लिटिल बिट. सो कोर इज योर स्टमक और योर आपका ये वाली जो बेल्ट है. नाउ वी आर गोना बिकम अ प्लैंक. Okay, come on your elbows, come on your tippy toes. Good job. अपनी बैक को सीधा रखना है, कुप निकाले, यू नहीं करना. नीचे नीचे ले जाए, यू भी नहीं करना. ऊपर रखें, हेयर. बैक स्टे स्ट्रेट, टोज स्ट्रेट, ऑल द बॉडी. ये देखें पूरी जो एल्बोज हैं, दे आर अलाइन विद योर शोल्डर, बिल्कुल सीधे नीचे. सर ना नीचे गिराया हुआ ना ऊपर उठाया हुआ, बिल्कुल स्ट्रेट है. नाक से सांस अंदर ले रही है, मुंह से सांस बाहर निकाल रहे हैं. सी ऑल द प्रेशर इज हेयर. और नाउ अगर आपको समझ नहीं आ रही, आप कहते हैं यार मुझे फील नहीं हो रहा, सांस लें जोर जोर से. And when you breathe out, try to अपने पेट को टाइट करने की कोशिश करें. जब आप खांसते हैं, you use the same muscles that I want you to use when you become a plank. 30 second, take a break with me. आपने 30 second plank बनना है, 30 second break, 30 second plank, 30 second break. इसके भी अब आपने 4 set बनाने हैं. उसके बाद 1.5 से 2 मिनट break. पहले आपने हाई नीस किया, आप अपने अपना स्टेमिना चेक किया, उसके बाद पुशअप किए, आपने अपनी स्ट्रेंथ चेक की, उसके बाद आपने प्लैंक बने, आप अपने अपना कोर चेक किया कि आपके कोर में कितनी फ्लेक्सिबिलिटी है, कितनी जान है. लेट्स गेट यू इनटू प्रॉपर. आप कहते हैं इतनी देर से जिम में आया, वर्कआउट नहीं किया, लेट्स गेट यू इनटू योर वर्कआउट्स नाउ. मैं कैमरे में घुसी जा रहा था. पहली एक्सरसाइज जो अब हमने आपके बेसिक वर्कआउट के बाद करनी है, ऋतु भाई वन सेट, इट्स कॉल्ड डंबल प्रेसेस. चेस्ट के ऊपर बारबेल से दूर रहे, मशीन से दूर रहे, वी आर गोना स्टार्ट विद द डंबल प्रेसेस. इजीली अवेलेबल, किसी भी पेंडू से पेंडू जिम में चले जाए मिल जाएंगे. डंबल उठा के पट्टों पे रखने, दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. और ऋतु भाई आपने शो भी करना है कि हाउ डू यू पुट द डंबल्स बैक. सो डंबल उठा के पट्टों पे रख लिए, लेट्स गो. हमने 4 सेट 10 रेपिटेशन, सी हाउ ही लिफ्टेड द डंबल, ब्यूटीफुल. सो जब आपने डंबल लेके आने हैं, नीचे लेके आए, आपके हाथ जो है वो निप्पल की, किधर निप्पल निकाल लें, निप्पल की सीध में होने चाहिए, निप्पल वापस पर दे हुए ऑल द वे डाउन, निप्पल एंड ऑल द वे अप, ब्यूटी. सी ऑल द वे डाउन, ऑल द वे अप, स्क्वीज. उनके हाथ यूं आते हैं और यूं ऊपर जाते हैं, एंड यू कैन सी इट लिफ्टिंग, यू सी द चेस्ट लिफ्टिंग अप, ब्यूटीफुल. एंड वन मोर एंड दैट्स इट. ओके, पुट इट बैक, एल्बोज इन, ब्रिंग योर लेग्स बैक, एंड दैट्स एग्जैक्टली. आपने डंबल वापस रखने हैं, आपने 10 लगाने हैं, आपने फॉर्म देखी है किस तरह. और अगर आपको फॉर्म समझ नहीं आती, हमारी प्लेलिस्ट है हाउ टू वीडियोस की, हाउ टू में जाके लिखें डंबल चेस्ट प्रेस, वहां पे आपको ये वीडियो आ जाएगी. 4 मिनट की वीडियो खाली यही बताएगी ये कैसे करना है. सो आपने 4 सेट 10 रेपिटेशन के लगाने हैं डंबल चेस्ट प्रेस, किस तरह उठाना है, किस तरह रखना है, यू नो. 30-40 सेकंड ब्रेक, लाइट वेट, स्लो एंड स्टडी विंस द रेस. 1.5 से 2 मिनट की ब्रेक आफ्टर 4 सेट्स. व्हेन यू डन 4 सेट्स, लेट्स गो ऋतिक भाई. We're going to move on to your next exercise, which basically is your 5th exercise of the day. We're going to do lat pull downs. There are 2 exercises. One is called pull ups, where aap apne body weight ko weight ke upar pull karte hain. Lat pull down jo hai wo easier version hai pull ups ka, kyunki iske andar aap weight ko niche pull kar sakte hain. So depending on the width, agar aap zyada chode hain kitne hain, jahan se bar bend hoti hai, Ritik bhai, I want you to put it back for a sec. जहां से आपकी बार बेंड होती है, राइट हेयर. सो आई वॉन्ट यू टू पुट योर थंब हेयर लाइक दिस एंड मेजर मेजर फॉर मी फॉर सेफ.
Here you go. See, जब आपकी बार बेंड है वहां से आपने मेजर करके बार को पकड़नी है. ओके लेट्स गो. अप ऑन. ओके बैठे बैठे घुटने पसारे अंदर. लीन बैक अ लिटिल बिट एंड ब्रिंग इट डाउन स्लो. स्क्वीज ऑल द वे अप एंड स्ट्रेच. सो दिस इज कॉल्ड अ लैट पुल डाउन, वन ऑफ द बिगेस्ट मसल्स इन योर बॉडी. आइदर आपने वेट गेन करना है या वेट ड्रॉप करना है. दिस एक्सरसाइज विल हेल्प यू गेट यू दोस बिग रेड बुल विंग्स. नीचे जाना है, स्क्वीज कराना है पूरा. ऊपर जाना है और बगलों को इनको ना स्ट्रेच कराना है. डू इट अगेन. हियर यू गो. ऊपर जाएं और इसको बाहर निकालें. सो बेसिकली स्क्वीज स्ट्रेच. दिस इज स्क्वीज नाउ स्ट्रेच एंड दिस इज स्ट्रेच. दैट्स इट. आपने चार सेट इसके भी लगाने हैं 10 रेपिटेशन के. आपने 10 लगाए, 30 से 40 सेकंड की ब्रेक ली, 10 लगाए, फिर आपने इसके भी चार सेट बना के 1.5 से 2 मिनट की ब्रेक ली. लेट्स मूव ऑन टू योर लास्ट एक्सरसाइज ऑफ द डे. अगेन यू गॉट टू मेक श्योर आप बॉडी तो बन जाती है, वेट कम भी हो जाता है, वेट बढ़ भी जाता है. स्लो एंड स्टडी विंस द रेस. मैं बार बार कहता हूँ क्वालिटी ओवर क्वांटिटी. फोकस करें अपनी क्वालिटी पे, अपनी डाइट को देखें, चोट ना लगवाएं. सो यू गॉट टू मेक श्योर के यू लर्न एज मच एज पॉसिबल फ्रॉम दीज काइंड ऑफ वीडियोस एंड देन ट्राई टू अडॉप्ट दोस व्हेन यू गो टू द जिम. आखिरी एक्सरसाइज इज अ कंपाउंड एक्सरसाइज. वी आर गोना डू स्क्वाट्स, जिसे पंजाबी में बैठ के कहते हैं. थोड़े से बैठ छोड़े कहने में थोड़े से और दैट्स इट. एंड व्हेन यू गॉट टू कम डाउन, आई वांट यू टू कम डाउन 90 डिग्रीज. आ जाएं and get back. Perfect. So this is a squat. So how do you do a squat? आपने अपने पैर जो हैं, जितने आपके shoulder हैं, उतने चौड़े रखने हैं. जब आपने नीचे आना है, आजे कोई नहीं, मैं घूमता रहूँगा. मैं तो पागल ड्रामा करता रहता हूँ. आपने जो है अपनी ना toes उठानी है ना अड्डियाँ उठानी है. जब आपने नीचे आना है 90 degrees तक आना है. So Ritik bhai is very flexible because he's been working out for very. That's it. Get back up. Perfect. So do it again. And that's it. Get back. Do it again. अब आपने क्या करना है, आपके जो घुटना है वो टोज से आगे भी ना जाए. लिखेंगे एयर एंड परफेक्ट. दैट्स इट. टेक अ ब्रेक. आप अपनी बैक सीधी रखनी है, कुबनी निकालना, नाक से सांस लेनी है, मुंह से बाहर निकालना है. आपने चार सेट 15 रेपिटेशंस के करने हैं. सो 15 बैठ के 30-40 सेकंड ब्रेक, 15 बैठ के 30-40 सेकंड ब्रेक. और इसके भी आपने चार सेट बनाने हैं. आपने पहले हाई नीज की, उसके बाद पुशअप्स किए, उसके बाद आपने प्लैंक किया, फिर चेस्ट प्रेस की, फिर लैट पुल डाउन एंड स्क्वाट. अगर आपने बिल्कुल ये ठीक किया है विद स्ट्रेचिंग, ये 40 मिनट के अंदर आप फिनिश कर लेंगे वर्कआउट. डे वन ग्रेट वर्कआउट. सो आई रेकमेंड कि अगर आपका डे वन जो आपने वर्कआउट किया है, कीप डूइंग द सेम वर्कआउट अंटिल यू लाइक दिस इज वेरी इजी. व्हेन इट्स इजी, मूव ऑन टू योर डे टू वर्कआउट. व्हेन योर डे टू बिकम्स इजी, मूव ऑन टू योर डे थ्री. इस तरह आपने 5 दिन जो वर्कआउट है उनको जाना है, जो 5 डेज की सीरीज है. उसके बाद जो डे 6 डे 7 है, फिर वो एक बार आपने वर्कआउट करना है. YouTube पे हमें सब्सक्राइब करना मत भूले. माय बॉलीवुड बॉडी. फॉलो अस ऑन फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड ट्विटर. एंड इफ यू वांट टू चेक आउट Ritik bhai's Instagram, यू कैन फाइंड मी ऑन Instagram at asadfit. सो ASADFIT. एंड YouTube पे, Facebook के ऊपर भी real Ritik bhai. दैट्स real Ritik bhai. दैट्स हिज Facebook पेज गाइस. मेक श्योर चेक इट आउट एज वेल. YouTube पे माय बॉलीवुड बॉडी, जैसे आपके साथ शेयर किया. पुत जट्टा दे ड्राइवर ट्रक. यू Ritik bhai फ्लेक्स. आप देखो, दैट्स डे वन डोला एंड दैट्स लाइक एन ओल्डर डोला. मैन यू गॉट सो मच मसल्स इन वन वर्कआउट. शिट.